तार शतक पटल की इस खुशनुमा सीरीज़ में मैं उर्दू की दो गज़लें और हिंदी की कुछ कविताएं लेकर आपके साथ हूँ। कमल सिंह सुल्ताना। तो पेश है पहली उर्दू गज़ल का एक मतला कुछ यूँ। वह रात को अचानक उठ जाता है, वह रात को अचानक उठ जाता है, फिर इश्क न करने का मशविरा आता है। वह रात को अचानक उठ जाता है, फिर इश्क न करने का मशविरा आता है। ये सख्त मिजाजी भी अजब चीज़ है, गैर चेहरा दिखे तो झंझट नजर आता है। वो झूमता रहता है अपनी ही बात पर, वो झूमता रहता है अपनी ही बात पर, फिर दिल को वो गहरा जंगल पाता है। अचानक किसी जंगल में चला जाता है, अचानक किसी जंगल में चला जाता है। आँख को देर तक शहरा नजर आता है, आँख को देर तक शहरा नजर आता है। एक खामोशी और खौफनाक राज है मेरे दरमियाँ, एक खामोशी और खौफनाक राज है मेरे दरमियाँ। उसका चेहरा तो मरने का फ़कत बहाना है। एक उर्दू गज़ल देखिए और कि इश्क करने वाले, इश्क करने वाले, बात करने वाले, इश्क करने वाले, बात करने वाले, मर चुके हैं लोग मेरे गले लगने वाले। ना गिला कोई कि तुमने दुनिया बदल दी, ना गिला कोई कि तुमने दुनिया बदल दी। तुमने चांद ढूंढा जमी चाहने वाले। कई सदियां यकायक गुजरी, साल रूठे, कई सदियां यकायक गुजरी, साल रूठे। तू न मिला जालिम जुल्म करने वाले। तेरी खुशबू ने मुझको धोखा ही दिया, तेरी खुशबू ने मुझको धोखा ही दिया। वो आग थी तू नहीं ए राख होने वाले, वो आग थी तू नहीं ए राख होने वाले। एक रोज़ मैंने सोचा कि अब दिए जलेंगे, एक रोज़ मैंने सोचा कि अब दिए जलेंगे। हाथ जले मेरे ए चराग जलाने वाले। मोहब्बत वो दरिया जिसमें सभी डूबे, मोहब्बत वो दरिया जिसमें सभी डूबे। तेरा जहाज़ अजब बहुत दूर चलने वाली। हिंदी की कुछ कविताएं मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, देखिएगा। जीवन की तमाम विविधताओं को, जीवन की तमाम विविधताओं को सहर्ष झेलते हुए जब झोली में आबाचूक दुख का देवता प्रसन्न हो अपना प्रसाद बांटेगा, हमारी प्रार्थनाएं तब भी उसी सजीवता और एकात्मकता से करती रहेगी बहुमुखी का गुणगान। जीवन की तमाम विविधताओं को सहर्ष झेलते हुए जब झोली में आबाचूक दुख का देवता प्रसन्न हो बांटेगा अपना प्रसाद, हमारी प्रार्थनाएं तब भी उसी सजीवता और एकात्मकता से करती रहेगी बहुमुखी का गुणगान। किसी असह्य वेदना के अनायास स्पर्श से, किसी असह्य वेदना के अनायास स्पर्श से हमारी संवेदना न जड़ होगी, न ही मान धारण कर बुनती रहेगी कल्पना का कालातीत संसार। हमारी संवेदना सृष्टि के सामीप्य से सर्वाधिक लाभ पाकर स्वतः दुख व दरिद्रता की चौखट पर मुखर हो बिखेरेगी ब्रह्मनाद। उच्चारती रहेगी अनवरत अनाम अच्छे ही और अनंत को, उच्चारती रहेगी अनवरत अनाम अच्छे ही और अनंत को। ईश्वर रचित इस सृष्टि से जब भी जी भर जाएगा, ईश्वर रचित इस सृष्टि से जब भी जी भर जाएगा, हम लौट जाएंगे ख्वाबों, ख्यालों और मोहब्बत को समेटी कलंदर की दर पर, जहाँ नज़रों के नज़रिए बदल लेने भर से ही निर्बाध बरसने लगेंगे बरसात की भांत सुख, निर्बाध बरसने लगेंगे बरसात की भांत सुख, जिसमें मिश्रित होंगे ओलों सदृश दुख, बेचैनी व दर्द। दूसरी कविता है कि प्रार्थनाएं, हमारी संवेदी प्रार्थनाएं, हमारी संवेदी प्रार्थनाएं तब और अधिक मजबूत होंगी जब सृष्टि के सारे सुख हमसे विदाई को तत्पर होंगे और बरसने लगेगा पतझड़ के मौसम में पीपल के पीले हो चुके पत्तों के सदृश दुख। जब बरसने लगेगा पतझड़ के मौसम में पीपल के पीले हो चुके पत्तों की सदृश दुख,
हमने अपने जीवन को अत्यंत शांतिपूर्वक जीते समय एक बात जो सदैव स्मरण रखी कि भीतर का सुख दुनिया का सबसे शक्तिशाली यंत्र है, जिसमें मानवता के आयाम हंसी खुशी खेलने लगते हैं और चटकते दिखते हैं नम आँखों में आंसुओं के फूल जब दुनिया के सारे रेगिस्तान अपने आप को समाप्त कर अपना लेंगे बरबस कोई दोआब पहाड़ी या पठारी स्वरूप, ऐसे भीषण समय में हमारे पास सिर्फ तुम्हारी आँखों के अनमोल आंसू होंगे जो मृग तृष्णा सी आवाज़ लगाएंगे और हम उस तृष्णा के आकर्षण में अपनी तृष्णा मिलाकर डूब जाएंगे। बरसों दरख्तों से चिपकी शाखाएं नहीं जानती है हिज्र के तमाम सुख वे लिपट कर महसूसती हैं पत्तों से वस्ल और फूलों से मोहब्बत। एक कविता है कि दुख कुछ नहीं होते वे किसी सताए प्रेमी की पहली आहट से निकलकर आंसुओं के कागज पर लिखे मिलन के शाह पवित्र निमंत्रण पत्र होते गए। कुल जमा जिंदगी और कुछ भी नहीं, सिर्फ रेत का बिछावन, बस मौत आने तक का शिद्दत और सलीके से किया इंतजार होता है। एक कविता है कि तुम्हारा नाम। तुम्हारे होठों से जब भी निरीह वेदनापूर्ण स्वर में उच्चारा जाएगा मेरा नाम, तो वह अमृतत्व को प्राप्त हो जाएगा। सदियों तक इस ब्रह्मांड में गूंजती रहेगी तुम्हारी वाणी, जिसमें गुंथा रहेगा मेरा नाम। कभी कभार वह कोमल वाणी जब टकराएगी शीतल सरिता से, वह निकल पड़ेगी सलिल व सतत प्रवाह के साथ, मैदानी पहाड़ी दोआब और पठारी रास्तों को चीरते हुए रेगिस्तान तक पहुँचते पहुँचते विशाल जलराशि घुल जाएगी मुझ में एकमेक हो। यदि मेरे नाम की आवाज़ टकरा उठी कभी किसी पेड़ से, तो टंकार से स्वर फूटेगा जो बिंबित करता रहेगा दुनिया को मेरे तुम्हारे प्रेम किस्सों से, इस दुनिया में प्रेम होने को। दूर क्षितिज के उस पार जहाँ चेहरे कालिख होते हैं, जिनमें रचा बसा है आभासी दुनिया का सुख, जिनकी तलहटी में अनंत उजाला परंतु नेत्रों में पसरा है सघन काला स्याह अंधेरा।